प्लीज भीड़ इकट्ठा ना करें, आगे बढ़ते जाइए सभी लोग। एक जगह भीड़ इकट्ठा रहते हैं, आगे की तरफ बढ़ते चले। नीला फर्स्ट फ्लोर और नंबर 7 8 9 10 11 12 फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए आप वॉल के बाहर नहीं लिफ्ट पे एस्केलेटर का इस्तेमाल करें। कृपया एक जगह भीड़ इकट्ठा ना करें, अपने हैंडपंप्स और मोबाइल का खास ध्यान रखें। कृपया ध्यान दें, अपने साथ में छोटे बच्चों का हाथ पकड़कर चले, उनकी जेब में अपने घर का पता और मोबाइल नंबर लिखकर चलिए। धन्यवाद।